सोचो, इतनी भारी शिकार जो उससे भी वजनी थी, उसने दांतों में दबा रखी थी, फिर भी इतनी आसानी से ऊपर पहुंच गया। हालांकि इसमें उसकी पूरी ताकत लग गई, मगर जैसे ही उसने शिकार को ऊंचाई पर जमा दिया, अब उसे किसी लकड़बग्घा से डरने की जरूरत नहीं थी। नीचे खड़े हताश लकड़बग्घा ने आखिरी कोशिश की, पेड़ पर कूदकर शिकार छीन लिया, मगर बेचारा उल्टा गिर पड़ा। तभी अचानक एक और बड़ा खतरा सामने आया। शेर, वो भी पेड़ पर चढ़ने में माहिर था। सिर्फ कुछ सेकंड में वो चीता के पास पहुंच गई। ये देखकर चीता का तो होश उड़ गया। शेरनी से भिड़ना उसके बस की बात नहीं, आखिर उसे शिकार छोड़कर भागना पड़ा। मगर जब शेरनी उतरने लगी, उसकी हालत खराब हो गई। ऊपर तो चढ़ गई थी, मगर नीचे उतरना मुश्किल हो गया। अंत में वो पेड़ से गिर पड़ी और उसकी वहीं मौत